इस वीडियो को आप देख रहे हो तो ये वीडियो कहीं और देश की नहीं, ये भारत की है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कैसे छात्र जो है वो सड़कों पे आ गए और कैसे लड़कियों को पीटा जा रहा है। ये एक दुख जो है ना, ये एक ऐसा परिवार का बंदा समझ सकता है जिसके परिवार में लोग जो तैयारी करते हो या कोई बहन बेटी तैयारी करती हो। अनपढ़ गंवार लोग ये नहीं समझ पाएंगे। इसलिए आप लोग अपना कीमती वोट सही जगह पे दीजिए, ना कि बीजेपी में देखिए क्या हाल हो रहा है। तो हम लोग आतंकवादी बनने पर मजबूर हो जाएंगे, समझ हिटलर की सरकार है, हिटलर। और मैं इसीलिए पुलिस में भी नहीं जाना चाहता। अगर मैं पुलिस में बन जाऊंगा तो मुझे खुद के ही लोगों को ऊपर जो है लाठी उठाना पड़ेगा और मैं ऐसा कभी नहीं कर सकता। और जो मेरा अधिकारी है वो मुझे दबाव बनाएगा तो मैं अपने अधिकारी को ही गोली मार दूंगा और मैं फंस जाऊंगा। इसलिए मैं पुलिस में नहीं जाना चाहता।